मम्मी प्लीज मुझे मत मारो। अभी तो मैं तुझे और मारूंगी। ले एक। अरे इस वक्त कौन आ गया? ओए बच्चे चुपचाप यहाँ कोने में बैठ जा, और ज्यादा चालाकी दिखाने की कोशिश की तो तेरी टांगे तोड़ दूंगी। चलो मैं जल्दी से टेबल के नीचे छुप जाता हूँ। देखूं तो कौन आया है। अरे लो मैम, आपका गोल्डन प्ले बटन आया है। मेरा गोल्डन प्ले बटन? अरे हाँ, मेरे 1 मिलियन सब्सक्राइबर भी तो हो गए हैं। अरे वो कौन है? ऑर्डर वाले अंकल प्लीज मुझे बचा लो। ओ नो। मेरी मम्मी मुझे बहुत मारती है। अबे ओए, क्या मुंह फाड़ रहा है अंदर देख के? चल बाहर निकल। चलो अच्छा है, चला गया। अरे मम्मी तो आ रही है। ओए बच्चे तुझे जरा रुक के मारूंगी, क्योंकि अभी मुझे थोड़ी खुशियाँ मना लेने दे। अरे यार अब कौन आ गया? देखूं तो कौन आया है। अब पुलिस आई है, समझी? लाओ मम्मी ये गोल्डन प्ले बटन मुझे दो, आप इसकी हकदार नहीं हो। अब जेल में चक्की पीस के गोल्डन प्ले बटन लेना।